بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. آج ہم نے جو ہے یہ سٹارٹ کرنا ہے بی کوم کا جو ہمارا کورس ہے بزنس سٹیٹسٹکس. اس کورس کوڈ کو دیکھیں، پیٹ 121 ہمارا کورس کوڈ ہے. ٹھیک ہے، یہ پی یو سی ایفیلیٹڈ کالجز کا ہے یہاں پہ. اب یہاں پہ آپ دیکھیں جو آپ کا اس میں یہ بیسک چیزیں ہیں جو آپ کی انہوں نے کہا کہ ڈیفینیشن اینڈ اپلیکیشن ان بزنس اینڈ کامرس، کلاسیفیکیشن، ٹیبولیشن، اسٹیٹسٹیکل انکوائریز، ڈائگرام، گرافس. ٹھیک ہے، یہ سارے اس طرح سے انہوں نے بتایا ہوا. نیکسٹ ہے میئر آف سینٹرل ٹینڈنسی کیا ہوتا ہے، میئر آف فسپرین کیا ہوتا ہے، اسکیونس کیا ہوتا ہے، کوریلیشن، ریگریشن اور انڈیکس نمبرز. اس میں سے موسٹلی چیزیں آپ نے پڑھی ہوئی ہیں، جیسے کہ اے پارٹ آپ نے پڑھا ہوا ہے، بی پارٹ کو بھی آپ نے دیکھا ہوا ہے، سی ہے کوریلیشن اینڈ ریگریشن، یہ نئی چیزیں آپ نے نہیں پہلے دیکھی ہوئی. ڈی میں ہے انڈیکس نمبرس، انڈیکس نمبر بھی آپ نے آئی کو میں پڑھا ہوا ہے. ای ہے آپ پاس رینڈم ویریبلس، یہ آپ نے تھوڑا بہت دیکھا، زیادہ نہیں، پروبیبلٹی کی فارم میں. اور ایف ہے انالیسز آف ویریئنس، یہ بالکل نیو ٹاپک ہے، یہ بھی آپ نے نہیں پڑھا. ٹھیک ہے، اور اس سے ریلیٹڈ بکس ہیں، یہ ان ساری بکس سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. لیکن ہم نے جو ہے بیسیکلی یہاں پہ اپنی بک اس سے اکرا والوں کی بک سے لینا ہے بزنس اسٹیٹسٹکس میں. اب اس میں ہمارے پاس سمرائز فارم میں ساری چیزیں ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ چاہے تو اس کو یہ جو ہے پی ڈی ایف کی فارم میں جو میں نے آپ کو شیئر کیا تھا، یا آپ یہاں سے آن لائن ٹرانسفر دیکھ سکتے ہو. ادر وائز آپ بک پرچیز کرنا چاہیں تو بک بھی پرچیز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ بھی کورس آؤٹ لائن ساری میں نے بتا دی جو آپ کی وہاں پہ تھی، اسی طرح سے یہاں پہ انہوں نے بتا دی ہے. اب دیکھتے ہیں ہم بک میں کانٹینٹ کیا ہے. دیکھیے چیپٹر آپ کے بنے ہیں، چیپٹر 1 میں انٹروڈکشن ہے، پریزنٹیشن آف ڈیٹا، میئر آف سینٹرل ٹینڈنسی، میئر آف ڈسپرژن، سمپل کوریلیشن اینڈ ریگریشن، انڈیکس نمبر، رینڈم ویریبلس، پائی اسکوئر اور انالیسز آف ویریئنس. اس میں سے آپ کے یہ 9 چیپٹرس ہیں. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد انہوں نے پاس پیپرس کو بھی کور 2014 اور 2015 دو سالوں کے پاس پیپرس دیے ہیں، لیکن ہم اس کو 2023 تک کے سارے پاس پیپرس کو کریں گے. ٹھیک ہے، 9 سے لے کے 23 تک. نیکسٹ ہے ہمارے پاس آنسرس اور ٹیبلس جو ہم یوز کریں گے کائس کیئر میں، ایف میں، اور جہاں جہاں ہمارے ٹیبل یوز ہوتے ہیں وہ ٹیبلس بھی اس میں دیے ہیں. ٹھیک ہے، اب آتے ہیں ہم چیپٹر نمبر 1 میں. ہمارے پاس ہے انٹروڈکشن. انٹروڈکشن میں کیا ہے ہمارے پاس، یہاں پہ ہم نے دیکھنا ہے سب سے پہلے اس کی ہسٹری کہ سٹیٹس ورڈ کہاں سے آیا. ٹھیک ہے، سٹیٹس ورڈ جب آپ نے آئی کو میں پڑھا ہوگا تب بھی وہاں پہ تھوڑا سا اس کی ہسٹری گیون تھی. تو یہاں پہ بھی دیکھیں ہیں دا ورڈ اسٹیٹسٹکس ہیز بین ڈرائیو فرام دا لیٹن ورڈ اسٹیٹس. ٹھیک ہے، آج کل اسٹیٹس تو پتہ ہے آپ کو، ورڈ سب اسٹیٹس لگاتے ہیں تو آپ کو یہ ورڈ بڑا آپ مطلب اسے یوز ٹو ہیں آپ اس سے. ٹھیک ہے، تو ورڈ ہمارے پاس جو اسٹیٹسٹک ہے وہ لیٹن ورڈ. ٹھیک ہے، کہاں سے؟ لیٹن ورڈ اسٹیٹس سے آیا ہمارے پاس. اور اٹیلین ورڈ اسٹیٹسٹیا. ٹھیک ہے، یا اٹیلین آپ کہہ سکتے ہو یہ، یا پھر لیٹن. لیٹن ورڈ جو ہے یہ زیادہ یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے، میننگ آف دیز ورڈ از اے پولیٹیکل اسٹیٹ. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پولیٹیکل اسٹیٹ، اسٹیٹس ہو یا یہ اٹیلین ورڈ ہو، ان دونوں کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پولیٹیکل اسٹیٹ اور اے گورنمنٹ. شیکسپیئر یوز آ ورڈ اسٹیٹسٹک ان ہز ڈرامہ ہیملٹ. اب آگے سے بیسیکلی جو اس کی ساری ہے نا، یہ ساری آپ پڑھ لیجیے گا، اس پہ کیا ہے یہ ضروری نہیں ہے. لیکن بس یہاں پہ آپ نے دیکھنا ہے کہ پرانے وقتوں میں بیسیکلی جو گورنمنٹ ہوتی تھی یا جو بادشاہ جو کچھ بھی ہوتے تھے، انہوں نے اپنے گورنمنٹ اپنے ایریا کو دیکھنا کہ ہمارے ایریا کی پاپولیشن کتنی ہے. ٹھیک ہے، انہوں نے ڈفرنٹ اسٹیٹسٹک چیک کرنے تھے. اسٹیٹسٹک بیسیکلی کیا ہوتا ہے؟ فیکٹس اینڈ فگر. تو انہوں نے دیکھنا تھا کہ ہماری ایگریکلچر کی کتنی پروڈکشن ہو رہی ہے، لینڈس کتنی ہیں، پاپولیشن کتنی ہے، یا پھر جو بھی ملٹری پوٹینشیل کتنی ان کو چاہیے، اور ان کے پاس کتنی ویلتھ ہے، اور جتنا وہ ٹیکس وغیرہ سارا کچھ گورنمنٹ کو دے رہے ہیں، جو کچھ بھی ہے، یہ سب چیزیں انہوں نے چیک کرنی ہوتی تھی. اس لیے گورنمنٹ نے، اس لیے یہاں سے ورڈ گورنمنٹ اور پولیٹیکل اسٹیٹ یہاں سے نکلتا ہے اسٹیٹس. اس لیے انہوں نے یہ اسٹیٹس یہاں پہ بنایا کہ وہ جو ہے اپنے جو علاقہ ان کا تھا اس کی ساری انفارمیشن لکھنی ہوتی ہے، اس میں کتنی ایگریکلچر کی پروڈکشن ہے، کتنی لینڈ ہے، کتنی ان کے پاس ویلتھ ہے، کتنے اس کے پاس پاپولیشن ہے، کتنے ریسورسز ہیں، ان سب کو پھر گورنمنٹ جو ہے نا دیکھتی تھی. اس لیے پھر یہاں پہ یہ انہوں نے اسٹیٹسٹک کو وہ کیا انوینٹ، اور یہاں پہ اس کے لیے ورڈ اسٹیٹس بھی یوز کیا. ٹھیک ہے، یہاں سے بس آپ نے اس کو پڑھ لینا اچھی طریقے سے، اور یہ پہلی لائن میں جو ہے ورڈ اسٹیٹس سے نکلا ہے یہ یاد کریے. باقی ساری آپ نے تھوڑی ایک بار دیکھ لینا ہے کہ اس میں کہاں کہاں نیکسٹ نیکسٹ کیا اس میں آتا ہے، 18th سینچری میں کیا ہوا، 19th سینچری میں کیا ہوا، 20th سینچری میں کیا ہوا، یہ ساری چیزوں کو آپ نے دیکھ لینا ہے. ٹھیک ہے، اچھا جی، اب ہم آتے ہیں اس کے بعد میننگس آف اسٹیٹسٹکس. ٹھیک ہے، سیکنڈ ہمارا پوائنٹ ہے. جو فرسٹ آپ کو میں نے کہا ہے انٹروڈکشن والا، وہ تو بس آپ نے دیکھ لینا، اچھی طریقے سے پڑھ لینا اس کو. اب آتا ہے میننگ آف اسٹیٹسٹکس کیا ہے ہمارے پاس. اب اسٹیٹسٹک کو ہم دو سینسز میں، ڈفرینٹ 3 سینسز بھی کہہ لیتے ہیں، لیکن عام طور پہ اس کو ہم دو سینسز میں لیتے ہیں. ایک پلورل سینس ہوتا ہے اور ایک سنگل سینس ہوتا ہے، اور ایک پلورل سنگولر دونوں کو ملا کے کہہ لیتے ہیں. ٹھیک ہے، اب پلورل سینس میں کیا ہوتا ہے، سنگولر سینس میں کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کو نا بیسیکلی اس کے شارٹ کوشچنز بھی آ جاتے ہیں.
डिफाइन स्टैटिस्टिक इन प्लूरल सेंस, डिफाइन स्टैटिस्टिक इन सिंगुलर सेंस, तो आपने इसको अच्छे तरीके से याद कर लेना, ठीक है? बस पढ़ना नहीं, इसको याद कर लेना। अब प्लूरल सेंस में क्या होता है हमारे पास, इन प्लूरल सेंस द वर्ड स्टैटिस्टिक्स रेफर टू न्यूमेरिकल फैक्ट्स एंड फिगर्स कलेक्टेड इन अ सिस्टमैटिक मैनर विद अ डेफिनेट पर्पस इन एनी फील्ड ऑफ स्टडी, ठीक है? इसमें क्या है हमारे पास कि हमने स्टैटिस्टिक को भी, मैंने आपको बताया स्टैटिस्टिक क्या है, ये साइंस फैक्ट्स और फिगर की एक तरह से साइंस है, आप इसको कह सकते हो साइंस ऑफ फैक्ट्स एंड फिगर, ठीक है? अब इसमें क्या करना होता है, हमने एक सिस्टमैटिक मैनर में चीजों को कलेक्ट करना है, ठीक है? सिस्टमैटिक मैनर में कलेक्ट करेंगे तो इस फैक्ट्स एंड फिगर को, तो उसको हम क्या देते हैं, स्टैटिस्टिक है हमारे पास। प्लूरल का मतलब भी क्या है कि आपने इसमें एग्रीगेट की बात करनी है, ज्यादा चीज की बात करनी है, आपने किसी चीज की कलेक्शन के बारे में बात करनी होती है ज्यादा, ठीक है? तो यहाँ पे क्या है, बेसिकली हमने फैक्ट्स एंड फिगर को कलेक्ट किया है सिस्टमैटिक वे में, उसको हमने कह दिया हमारे पास क्या है, प्लूरल सेंस में लेते हैं हम इसको। इन दिस सेंस स्टैटिस्टिक ऑल्सो एग्रीगेट ऑफ फैक्ट्स, ठीक है? क्या कहते हैं कि एग्रीगेट, यानी एग्रीगेट मतलब होता है जमा करना, इकट्ठा करना। एग्रीगेट ऑफ फैक्ट्स विच आर एक्सप्रेस इन न्यूमेरिकल फॉर्म, ये भी आप कह सकते हो। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास इसकी एग्जाम्पल्स भी आ गई, स्टैटिस्टिक ऑन इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, स्टैटिस्टिक और पॉपुलेशन ग्रोथ ऑफ अ कंट्री इन डिफरेंट ईयर्स, ठीक है? ये भी कह सकते हो, या फिर आप कह सकते हो स्टैटिस्टिक्स ऑफ एक्सीडेंट्स, स्टैटिस्टिक्स ऑफ बर्थ्स, या किसी भी चीज़ के बारे में आप ले सकते हो, ठीक है? ये सारी चीज़ जो भी, जिस भी चीज़ों के बारे में, कलेक्शन के बारे में हम बात कर रहे होते हैं, वो सारा हमारा क्या कहलाता है, प्लूरल सेंस, ठीक है? आप चाहे तो यूल एग्जाम्पल कर लें, चाहे तो मैंने जो आपको बताया स्टैटिस्टिक ऑफ बर्थ, स्टैटिस्टिक ऑफ डेथ, स्टैटिस्टिक ऑफ एक्सीडेंट्स, इन सब चीज़ों को भी आप इसमें इंक्लूड कर सकते हो। जहाँ पे भी कलेक्शन की बात होगी, वो सारा क्या है हमारा, प्लूरल सेंस है। अच्छा, नेक्स्ट आता है हमारे पास सिंगुलर सेंस क्या है। इन सिंगुलर सेंस इट रेफर्स टू द साइंस कंप्राइजिंग मेथड्स व्हिच आर यूज्ड इन कलेक्शन एनालिसिस इंटरप्रिटेशन एंड प्रेजेंटेशन ऑफ न्यूमेरिकल डेटा, दीज मेथड आर यूज्ड टू ड्रॉ कंक्लूजन अबाउट द पॉपुलेशन पैरामीटर। अब यहाँ पे उन्होंने कहा है सिंगुलर सेंस का मतलब होता है कि हम इसको एज अ साइंस डील कर रहे होते हैं, एक सब्जेक्ट डील कर रहे होते हैं, और एक सब्जेक्ट के तौर पर हम सबसे पहले, आपको पता है जब आपने स्टैट्स आईकॉम पढ़ी तब आपने देखा सबसे पहले हम डाटा को क्लियर कर रहे होते हैं, कलेक्ट कर रहे होते हैं, ठीक है? सबसे पहले हमारा आता है कलेक्शन, डाटा को आपने कलेक्ट करना सीखा उसमें, ठीक है? आपको याद होगा कि आपने पढ़ा था प्राइमरी मेथड, सेकेंडरी मेथड, इस तरह से मेथड पढ़े, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं उसमें डाटा को कलेक्ट कर रहे होते हैं, ये सब हमारे पास आ जाता है कलेक्शन। सेकेंड स्टेप पे हमारे पास आता है प्रेजेंटेशन, तो उसको प्रेजेंटेबल फॉर्म में लेकर आते थे, ठीक है? या तो हमने उसकी कोई डायग्राम्स बना ली, या फिर हमने फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन बना ली, कोई भी ग्राफ बना ली, इसको प्रेजेंटेबल फॉर्म में लेकर आते। सेकेंड स्टेप हमारा हो गया प्रेजेंटेशन। प्रेजेंटेशन हो गई यहाँ पे, और थर्ड स्टेप हमारा हो जाएगा एनालिसिस। फोर्थ स्टेप में हमारे पास हो जाएगा, ठीक है? इस तरह से हमने क्या किया, सबसे पहले डाटा को कलेक्ट किया, कलेक्शन किया, प्रेजेंटेशन फॉर्म, प्रेजेंटेबल फॉर्म में लेकर एनालिसिस किया, और लास्ट में हमने क्या करना होता है, इंटरप्रिटेशन ऑफ न्यूमेरिकल डाटा, ठीक है? अब यहाँ पे स्पेस नहीं है, लेकिन आप इसको लिख सकते हो इंटरप्रिटेशन। आप इसको अपनी कॉपीज पे या लिस्टों के साथ साथ बनाते रहें, ताकि आपको जब याद करनी हो तो चीज़ें आसानी रहें, ठीक है? बेसिकली स्टैट्स की डेफिनेशन भी इसको आप कह सकते हो, मैं दोबारा से बताती हूँ, ये स्टैट्स की डेफिनेशन नहीं है, आप कह सकते हो स्टैटिस्टिक्स इज डिफाइंड एज अ साइंस ऑफ कलेक्शन, प्रेजेंटेशन, एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन ऑफ न्यूमेरिकल डेटा, ये स्टैट्स की बेसिक सारी डेफिनेशन भी है। और सिंगुलर सेंस में भी हमने यही काम करना होता है कि हमने क्या करना है, डाटा को कलेक्ट किया एक सिस्टमेटिक मैनर में, क्योंकि सिंगुलर सेंस में हम स्टैट्स को एज अ सब्जेक्ट लेते हैं, एज अ साइंस लेते हैं, और साइंस में क्या आ जाएगा कि सबसे पहले आपने डाटा को कलेक्ट किया, फिर उसको प्रेजेंटेबल फॉर्म में लिख रहा है, फिर उसको एनालिसिस लगाया कोई ना कोई, और उसके बाद आपने इंटरप्रिटेशन की। देखो मैं आपको इसको एग्जाम्पल से बताती हूँ कि आपने जब इसको किया था, ठीक है? इसमें देखें आपने क्या किया, सबसे पहले अगर आपसे मैं कहती हूँ कि जब मैं आपकी क्लास में आती हूँ सबसे पहले,
मैं आपसे पूछती हूँ कि आपके मार्क्स क्या हैं, सारे स्टूडेंट्स के इंटर में मार्क्स क्या हैं, या फिर अगर आपके फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट क्या आया, कुछ भी पूछ सकती हूँ। वो मैं रिजल्ट पूछूंगी तो मैं उसको अपने जो है पूछ के हर बच्चे से बोर्ड पे लिखती जाऊंगी, ठीक है। इससे ऐसे रफ फॉर्म मेरे पास रो डाटा आ जाएगा, जब मैंने सब बच्चों से मार्क्स पूछे इस तरह से मैं बोर्ड पे लिखती जाऊंगी। अभी बेटा कुछ भी शो नहीं कर रहा होगा कि मतलब किसी के हैं 700 मार्क्स, किसी के 729, किसी के 800। अगर मैं इंटर के मार्क्स पूछती हूँ किसके, किसी के 826, किसी के 800, किसी के 600, कुछ इस तरह के मार्क्स है, ठीक है। तो रफ फॉर्म में मुझे मार्क्स कुछ भी शो नहीं कर रहे हैं। अब मैंने बस डाटा तो कलेक्ट कर लिया लेकिन वो कुछ भी शो नहीं कर रहा। अब मैं उसको प्रेजेंटेबल फॉर्म में लेके आऊंगी, मैं उसकी क्लासेस बनाऊंगी, ठीक है। मैंने यहाँ पे कह दिया कि जो है 600 से लेकर 700 तक जो मार्क्स है उन बच्चों के सामने उनकी आ जाएगी फ्रिक्वेंसी, 700 से लेके 800 के दरमियान में जिन बच्चों के मार्क्स हैं उनका आ जाएगा अरेंज करके, ठीक है। फिर 800 से लेके 900 के दरमियान में जो स्टूडेंट्स हैं उनके मार्क्स आ जाएंगे। इस तरह से मैं सामने आगे मैं उनकी फ्रिक्वेंसी लिखती जाऊँगी। इसमें हमारे पास 15 बच्चे हैं, इसमें हमारे पास 10 बच्चे हैं, इसमें हमारे पास 5 स्टूडेंट हैं, ठीक है। ऐसे करके कुछ भी मैम इस तरह से बना सकती हूँ फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन की फॉर्म। तो ये मेरा आ गया प्रेजेंटेबल फॉर्म में लेके आना, ठीक है। मैंने प्रेजेंटेबल फॉर्म में यहाँ पे उसको रिप्रेजेंट कर दिया। थर्ड में एनालिसिस। अब आपने ये इंटर लेवल पे सीखा है ये सारी चीज, इसलिए आपको समझ आ जानी चाहिए। एनालिसिस में क्या है कि आपने इस डाटा का मीन निकाले, ग्रुप डाटा हो अनग्रुप डाटा हो आप उसका मीन निकाले, ये सिंगल वैल्यू से आपने रिप्रेजेंट कर दिया। यहाँ पे आपका मीन लेट्स सपोज आ जाएगा 715, यानी कि एवरेज मार्क्स आपकी क्लास के हैं 715, ठीक है। ये हमारे पास क्या आ जाएगा, इसका एनालिसिस हमने मीन निकाल लिया। इंटरप्रिटेशन हम कह सकते हैं जो है ओवरऑल सारे स्टूडेंट्स के मार्क्स जो हम देख सकते हैं 715 है इनका मीन, ठीक है। इस क्लास के बच्चों के मोस्टली मार्क्स जो है 715 के अराउंड ही लाई करते हैं, या कुछ बच्चों के कम होंगे कुछ के इससे ज्यादा होंगे, तो ये 715 ही इसका मीन है, ठीक है। इस तरह से एक आप प्रेजेंटेबल फॉर्म में कोई भी रिपोर्ट आपने स्टडी करनी हो, रिसर्च करनी हो, सर्च कर सारे जो आपके इसमें ये स्टेप्स होते हैं स्टैट्स में। सबसे पहले तो आपने टॉपिक लिया, जो भी आपको टॉपिक होगा टॉपिक ऑफ द स्टडी, उसके बाद आपने उसके डाटा कलेक्ट किया, उसको प्रेजेंटेबल फॉर्म में लेकर आए, उसके एनालिसिस लगाया और उसकी इंटरप्रिटेशन की या उसका कंक्लूजन की, ये सारे स्टेप्स। ये बेसिकली स्टैट्स की भी डेफिनेशन है और ये सिंगुलर सेंस में जो हम ले रहे हैं उसको ये उसमें सेंस से भी कह सकते हैं, ठीक है। इसको आपने अच्छी तरह से समझ लेना। अच्छा जी, यहाँ से हमने इसकी ये पढ़ ली थी डेफिनेशन, इसके बाद इसकी एग्जाम्पल देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इफ वी वांट टू हैव अ स्टडी अबाउट द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पेयर्स ऑफ स्टूडेंट्स इन अ सर्टेन कॉलेज, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल कलेक्ट द इंफॉर्मेशन। सबसे पहला स्टेप क्या है कि हमने पहले तो आपने टॉपिक डिसाइड किया कि आपने क्या लेना है, पेयर्स ऑफ स्टूडेंट्स देखना है। फिर उसके बाद क्या किया, हमने कलेक्शन डाटा की कलेक्ट किया सबसे पहले, ठीक है। इसके बाद वेट्स ऑन स्टूडेंट्स विच मे ऑब्टेन फ्रॉम द रिपोर्ट्स ऑफ द कॉलेज, और यानी कि वो कॉलेज के रिपोर्ट से भी आप ले सकते हो या आप डायरेक्ट स्टूडेंट से ले सकते हो। ये भी आप डाटा की टाइप्स पढ़ोगे तो तब आपको पता चलेगा कि प्राइमरी डाटा और सेकेंड डाटा क्या होता है। तो आप डायरेक्ट स्टूडेंट से भी डाटा ले सकते हो या फिर कॉलेज के एडमिन से भी ले सकते हो। द लार्ज नंबर ऑफ वेट फिगर्स वी कंफाइज द माइंड इन सिचुएशन वी मे अरेंज द वे। अब यहाँ पे क्या किया, सेकंड स्टेप में हमने डाटा को अरेंज कर लिया प्रेजेंटेबल फॉर्म में। आज हमने क्या कहा, 50 से लेकर 60 तक जो रेंज आ रही है, 60 से लेकर 70 तक, अभी जो मैंने आपको बताया था इसी तरह से उस फॉर्म में कि आपने डाटा को अरेंज करके बता दिया, क्लासेस बना ली एंड सो ऑन, फाइंड द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स फॉल इन ईच ग्रुप, यानी कि फ्रीक्वेंसी बना ली, ठीक है। ये फ्रीक्वेंसी कहलाती है। दिस स्टेप इज कॉल्ड प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा, यानी कि स्टेप प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा कहता है, जो हमने भी सीक्वेंस में चेक किया था, प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा कहलाता है। वी मे स्टिल गो फर्दर एंड कंप्यूट द एवरेजेस। अब आपने यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया एवरेज कैलकुलेट की, इसको हम एनालिसिस कहते हैं, एवरेज कैलकुलेट की या कुछ और भी कैलकुलेट कर सकते हैं, जैसे कि मीडियन हो गया, मोड हो गया, वेरियंस हो गया, स्टैंडर्ड कुछ भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं, तो हमने वो भी कैलकुलेट कर लिया। विच मे गिव अस कम्प्लीट डिस्क्रिप्शन ऑफ द ओरिजिनल डाटा, यानी कि वो ओरिजिनल डाटा की डिस्क्राइब करता है अच्छे तरीके से। यहाँ पे आपको एग्जाम्पल समझ आ गई कि मैंने आपको इससे पहले एग्जाम्पल को जो है डिस्क्राइब कर दिया कि आपके मार्क्स लिए। सबसे पहले मैंने देखा कि आपके मार्क्स कितने हैं, मैं चेक करना चाहते हो। फिर मैंने डाटा कलेक्ट किया आप सबसे, फिर मैंने उसको अरेंज किया प्रेजेंटेबल फॉर्म में लेकर आई। थर्ड स्टेप में मैंने जो है उसका एनालिसिस किया, मीन निकाल लिया, और फोर्थ में मैंने बता दी कि ऑन द एवरेज आपकी क्लास के मार्क्स क्या है। यहाँ पर उन्होंने वेट्स की बात कर दी, तो वही चीज़ है, यही स्टेप्स नहीं है लेकिन वेट्स के अकॉर्डिंग कर दिया। वेट्स आपने स्टूडेंट्स का टॉपिक ये हो गया, आपने कलेक्ट किया डाटा स्टूडेंट से, फिर उसको अरेंज किया और उसके बाद उसका एवरेज निकाल दिया और फिर उसको बता दिया, ठीक है। डिस्क्राइब करने का मतलब आपने डिस्क्राइब करके बता दिया कि इसकी क्या है इंट्रोडक्शन, ठीक है। यहाँ तक ये क्लियर हो गया। इसके बाद आते हैं हम, ये हमारे पास आ गया सिंगुलर सेंस में। अब आते हैं प्लूरल ऑफ द वर्ड। अब आपका जो वर्ड है स्टैटिस्टिक,
हमारा जो सब्जेक्ट है उसके एंड पे यहाँ पे ऐसा आता है स्टैटिस्टिक्स, देखें जैसे स्टैटिस्टिक्स, और ये हाली ये इसमें इसके सी तक रहते हैं, इसमें एस नहीं आता, स्टैटिस्टिक्स आता है स्टैटिस्टिक, और ये स्टैटिस्टिक्स। अब यहाँ पे उन्होंने कहा है इसको हम ये कि कहाँ से ड्राइव हो, कैसे मतलब ये वर्ड है, द वर्ड स्टैटिस्टिक्स इज यूज एज अ प्लूरल ऑफ द वर्ड स्टैटिस्टिक्स, ठीक है। अब ये वर्ड जो है ये प्लूरल है इस वर्ड का, ठीक है ना, आपको पता है एस लगा देते हैं, ऐसे एस लगा देते हैं तो वो प्लूरल बन जाता है। विच रेफर्स टू न्यूमेरिकल क्वांटिटीज लाइक मीन, मीडियन, मोड एंड वेरियस, ठीक है। अब ये आपके बेसिक वो होते हैं एनालिसिस की चीजें, कैलकुलेटेड फ्रॉम द सैंपल वैल्यू, यानी कि यहाँ पे आपको ये स्टैटिस्टिक जो वर्ड है इसकी डेफिनेशन भी बनाई, ये वर्ड न्यूमेरिकल क्वांटिटीज कंप्यूटेड फ्रॉम सैंपल इज कॉल्ड स्टैटिस्टिक, ठीक है। अब उन्होंने क्या कहा है यहाँ पे कि जो किस तरह से हमने बनाया, इसके एग्जाम्पल के तौर पर देखते हैं, इफ यू सिलेक्ट 15 स्टूडेंट्स, अगर मैं 15 स्टूडेंट्स जो है फ्रॉम अ क्लास ऑफ 80 स्टूडेंट्स, यानी कि क्लास में 80 स्टूडेंट्स थे, लेकिन मैंने 15 स्टूडेंट्स सिर्फ सिलेक्ट किए हैं और उनका मैंने जो है मीन मेजर किया या एवरेज निकाला, तो वो हमारा कहते रहेगा स्टेटिस्टिक, ठीक है, एस के बगैर, क्योंकि मैंने सैंपल से लिया, मैंने पूरी पॉपुलेशन के साथ डिस्कस नहीं किया, मैंने सैंपल से इंफॉर्मेशन लिया, इसको मैं क्या कहूँगी स्टेटिस्टिक, ठीक है। समझ आ रही है ना यहाँ पे आपको कि स्टेटिस्टिक क्या है, इसको हम बेसिकली जो हमारा स्टैटिस्टिक्स सब्जेक्ट है वो प्लूरल है और ये वाला वर्ड जो है ये सिंगुलर है, तो सैंपल से इंफॉर्मेशन लेते हैं उसको स्टैटिस्टिक कहते हैं, ठीक है। अच्छा अब इसके बाद आते हैं, अभी मे भी आगे आपके पास आ जाए पैरामीटर और स्टैटिस्टिक की दोबारा से डेफिनेशन भी आ जाए। नेक्स्ट है हमारे पास थर्ड पॉइंट, ये भी आपने इंटर लेवल में पढ़ा हुआ है, ब्रांचेस ऑफ स्टैटिस्टिक्स, यानी कि काइंड्स भी कह सकते हो, ब्रांचेस भी कह सकते हो और टाइप्स भी कह सकते हो स्टैटिस्टिक की, कितनी ब्रांचेस कौन कौन सी। नंबर वन पे हमारे पास डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स और सेकंड पे इन्फ्यूशन स्टैटिस्टिक्स। अब आपको यहाँ से डेफिनेशन अगर मुश्किल लगे ना, आपको इंटरवल याद हो तो आप इंटरवल भी कर सकते हो, ठीक है। अच्छा जी, यहाँ पे क्या है डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में क्या है, इन डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स इट डील्स विद कलेक्शन, ठीक है। ये भी याद रखना आपने, जो डिस्क्रिप्टिव है वो भी बेसिकली आपका जिस तरह से सिंगुलर डील कर रहा है, जो स्टैटिस्टिक की बेसिक डेफिनेशन है उसी तरह से आएगी यहाँ पे। इन डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स इट डील्स विद कलेक्शन कलेक्शन ऑफ डेटा, इट्स प्रेजेंटेशन इन वेरियस फॉर्म्स सच एज टेबल्स, ग्राफ्स एंड डायग्राम्स एंड फाइंडिंग एवरेज एंड अदर मेजर्स व्हिच वुड डिस्क्राइब द डाटा, ठीक है। वही चीजें सारी कलेक्शन करनी है, प्रेजेंटेशन करनी है, टेबल्स या ग्राफ बनाने हैं और एवरेजेस फाइंड करनी है, तो ये हमारा क्या कहलाता है डिस्क्रिप्टिव। डिस्क्रिप्टिव का मतलब क्या है, हमारे डाटा को डिस्क्राइब कर रहा है। डिस्क्राइब कैसे कर रहा है कि सबसे पहले तो उसने कलेक्शन की डाटा की, फिर उसको प्रेजेंटेशन फॉर्म में लेकर आया, उसके टेबल्स एंड ग्राफ्स बनाए, उसके बाद उसकी एवरेजेस फाइंड की, और उसके बाद उसने डाटा को डिस्क्राइब कर दिया, यानी कि उसके रिजल्ट्स को बता दी कि क्या रिजल्ट आए, तो इसको हम क्या कहते हैं डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, ये हमारा कहलाता है डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स। इसकी एग्जांपल क्या है, इंडस्ट्रियल स्टैटिस्टिक्स, पॉपुलेशन स्टैटिस्टिक्स, ट्रेड स्टैटिस्टिक्स, सच दैट बिजनेसमैन मेक यूज डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स इन प्रेजेंटिंग देयर एनुअल रिपोर्ट्स फाइंडिंग। अभी आपको ना बिजनेस और इंडस्ट्रियल के हवाले से इसलिए दिया क्योंकि आप बीकॉम के स्टूडेंट्स हो, अगर बीकॉम के स्टूडेंट्स ना हो, इन जनरलाइज फॉर्म में हो, तो कोई भी वो एग्जाम्पल्स ले सकते हैं, आपको बिजनेस रिलेटेड एग्जाम्पल्स ना दें। यहाँ पे आपको वो बताना चाह रहे हैं कि आपने कल को यूज करना है इसको रियल लाइफ में, तो आपको पता होना चाहिए एनुअल रिपोर्ट्स होती हैं, फाइनल अकाउंट्स होते हैं, बैंक स्टेटमेंट्स होती हैं, ये सारे आपके डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स होते हैं, ठीक है। या फिर आप कह सकते हो जैसे अगर इन जनरलाइज किसी को बताना हो तो आप ये कह सकते हो कि अभी मैंने आपको पहले भी बताया था रोड जो एक्सीडेंट्स होते हैं, किसी किसी भी कलेक्शन के बारे में बात कर रहे होते हो तो वो आपका डिस्क्रिप्टिव कहलाता है। यहाँ पे आपने इसकी डेफिनेशन को देख लिया, उसी एग्जाम्पल को भी देख लिया, जब भी आपने डेफिनेशन लिखनी है पेपर में तो उसके साथ एग्जाम्पल जरूर लिखनी है, आपने उसको याद कर लेना, मैं ये नहीं कहूँगी एक बार पढ़ लिया, मैंने डेफिनेशन को याद ही करना पड़ता है एज इट इज। अच्छा जी, सेकंड इसकी हमारे पास टाइप है इन्फ्लुएंशियल स्टैटिस्टिक्स। इन इन्फ्लुएंशियल स्टैटिस्टिक्स इट डील्स विद टेक्निक्स यूज फॉर एनालिसिस ऑफ डाटा, मेकिंग एस्टिमेट्स एंड ड्रॉइंग कंक्लूजंस फ्रॉम द लिमिटेड इन्फॉर्मेशन टेकन ऑन अ सैंपल बेसिस एंड टेस्टिंग द रिलायबिलिटी ऑफ द एस्टिमेट्स। इन्फ्लुएंशियल में क्या होता है, इन्फ्लुएंस ड्रॉ करना, ठीक है। इसमें क्या होता है इन्फ्लुएंशियल इन्फ्लुएंस ड्रॉ करना, यानी कि हम जैसे कि लेट्स सपोज 50 का कोई एग्जाम्पल ले लिया हमने, सैंपल टोटल पॉपुलेशन हमारे पास 1000 की थी, उसमें से हमने कोई 50 का सैंपल ले लिया, उस 50 की बेस पे जो हम एस्टिमेट कर रहे होते हैं पॉपुलेशन को, उसको हम क्या कहते हैं इन्फ्लुएंशियल स्टैटिस्टिक, यानी कि इस सैंपल की बेस पे हम पूरी पॉपुलेशन को बता रहे होते हैं, तो ये हमारा कहलाता है इन्फ्लुएंशियल स्टैटिस्टिक, ठीक है। दोबारा से बता रही हूँ कि आपने सैंपल को लेके, ठीक है, सैंपल ऑन द बेसिस ऑफ सैंपल, सैंपल आपने लेना है, सैंपल से आपने इन्फॉर्मेशन ले ली, लिमिटेड इन्फॉर्मेशन टेकन ऑन सैंपल, सैंपल से आपने इन्फॉर्मेशन ली और उससे इन्फॉर्मेशन लेने के बाद पूरी पॉपुलेशन के बारे में आप एस्टिमेट कर रहे होते हो, उसको हम क्या कहलाते हैं, कहते हैं इन्फ्लुएंशियल स्टैटिस्टिक।
मेकिंग एस्टिमेट एंड ड्राइंग कंक्लूजन, यानी कि आपने कंक्लूजन को ड्रॉ किया, एस्टिमेट बनाए, और किससे, यानी कि आपने ये चीज तो बनाई है, लेकिन किसकी बेस पे बनाई है, ऑन द सैंपल, सैंपल की इंफॉर्मेशन से आपने पूरी पॉपुलेशन के बारे में बता दिया, इस इंफॉर्मेशन को इसको हम क्या कहते हैं, इन्फ्लेशन स्टैटिस्टिक्स। अब इसे एग्जाम्पल देखते हैं, सपोज वी वांट टू हैव एन आइडिया अबाउट द परसेंटेज ऑफ इलिटरेट्स इन आवर कंट्री, ठीक है, हम देखना चाहते हैं कि हमारे कंट्री में कितने इलिटरेट्स हैं, उनकी परसेंटेज, वी टेक अ सैंपल फ्रॉम द पॉपुलेशन एंड फाइंड द प्रोपोर्शन ऑफ इलिटरेट्स। सबसे पहले तो हमने क्या करना है, सैंपल ही हमने पूरी पॉपुलेशन को डील करना, हमारे 2.5 मतलब कितने हैं, 22 करोड़ कितनी पॉपुलेशन है, अब हर बंदे से इंफॉर्मेशन नहीं लेंगे, हमने क्या किया, सैंपल ले लिया उससे, ठीक है, फाइंड द प्रोपोर्शन ऑफ इलिटरेट्स इन द सैंपल, दिस सैंपल प्रोपोर्शन विद द हेल्प ऑफ प्रोबेबिलिटी अनेबल टू मेक सम इन्फरेंसेस अबाउट द पॉपुलेशन प्रोपोर्शन, दिस स्टडी बिलोंग्स टू इन्फ्लेशन स्टैटिस्टिक्स, ठीक है, ये हमारी कहलाएगी इन्फ्लेशन स्टैटिस्टिक। और प्रोबेबिलिटी का मतलब क्या होता है, प्रोबेबिलिटी का मतलब होता है चांस, किसी चीज के बारे में चांस बताना, 100% श्योरिटी नहीं होती इसमें, ठीक है, इसमें क्या होता है, हमारे पास अनसर्टेनिटी होती है, याद रखना, जब आपने प्रोबेबिलिटी पढ़ी होगी तो आपने वहां पे एक वर्ड पढ़ा होगा अनसर्टेनिटी या चांसेस, तो बेसिकली ये हमें चांसेस या बताता है, 100% श्योर नहीं होता किसी भी चीज के बारे में, तो ये हमारी क्या कहलाती है, दिस स्टडी बिलोंग्स टू इन्फ्लेशन स्टैटिस्टिक्स। क्या किया हमने, सैंपल से इंफॉर्मेशन ली और उसको जो है उसके हमने फिर चांसेस बता दिए और के पॉपुलेशन में इतने लोग जो है इलिटरेट हैं, जैसे कि लेट्स सपोज हमारे इसमें आ जाएंगे 49% आ जाएगा, लेट्स सपोज 49% जो है वो इलिटरेट है, तो ये हमने क्या किया, इंफॉर्मेशन स्टैटिस्टिक हमारा कहलाएगा, कि हमने सैंपल से इंफॉर्मेशन लेके पॉपुलेशन के बारे में ये इंफॉर्मेशन दी है, इसको हम क्या कहेंगे, इंफ्लुएंशियल स्टैटिस्टिक्स, ठीक है, दोबारा से इसको देख लेना, डिस्क्रिप्टिव क्या है, इंफ्लुएंशियल क्या है, इंफ्लुएंशियल यह कि सैंपल से इंफॉर्मेशन लेके पॉपुलेशन के बारे में बताना, और डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक क्या है हमारे पास, आपने जो है डिस्क्रिप्टिव में आपने डाटा को कलेक्ट किया, सारा जो सारे जो प्रोसीजर्स हैं कलेक्ट किया, प्रेजेंटेशन प्रेजेंटेबल फॉर्म में लेकर आए, उसकी एविडेंस निकाली और उसके डाटा को डिस्क्राइब कर दी कि क्या शो कर। नेक्स्ट डेफिनेशन, अब यहाँ पे आपके पास डेफिनेशन स्टैटिस्टिक, मैंने आपको बता दी थी, आप वो कर लें, जो भी मैंने आपको यहाँ पे टेबल से बनाया था, बोर्ड तो है तो वो रफ से बना था, स्टैटिस्टिक इज डिफाइंड एज अ साइंस ऑफ कलेक्शन प्रेजेंटेशन एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन ऑफ न्यूमेरिकल डेटा, जो मैंने यहाँ पे चार वो बनाया था, वो आपकी डेफिनेशन है स्टैट्स की, चाहे तो आप उसको कर लें और चाहे तो आपको यहाँ से अगर आसान लगे तो ये कर लें, देयर आर सो मेनी डिफरेंट डेफिनेशंस ऑफ द वर्ड स्टैटिस्टिक्स, आफ्टर एग्जामिनिंग द वेरियस डेफिनेशंस द सिंपल एंड कंप्लीट डेफिनेशन ऑफ स्टैटिस्टिक इज, अब यहाँ से देखें क्या है, स्टैटिस्टिक्स आर द न्यूमेरिकल स्टेटमेंट्स ऑफ फैक्ट्स कैपेबल ऑफ एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन ऑफ साइंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स इज द स्टडी ऑफ द प्रिंसिपल्स, अब ये थोड़ी सी लंबी डेफिनेशन है, अप्लाइड इन कलेक्टिंग एनालिसिस इंटरप्रिटेशन एंड प्रेजेंटिंग द न्यूमेरिकल डेटा इन एनी फील्ड ऑफ इंक्वायरी, चाहे तो आप ये कर लें, चाहे आपके पास द शॉर्टेस्ट डेफिनेशन ऑफ द स्टैटिस्टिक इज साइंस ऑफ फैक्ट्स एंड फिगर्स इज कॉल्ड स्टैटिस्टिक्स, ठीक है, अब बेहतर ये कि आप ये वाली भी कर लें और जो मैंने आपको बताई है वो भी कर लें, स्टैटिस्टिक्स डिफाइंड एज अ साइंस ऑफ कलेक्शन प्रेजेंटेशन एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन ऑफ न्यूमेरिकल डेटा, और सेकंडली ये कर लें, स्टैटिस्टिक्स इज द साइंस ऑफ फैक्ट्स एंड फिगर्स, ठीक है, ये वाली, ठीक है, अच्छा इसके बाद आता है नेक्स्ट हमारे पास, बस यहाँ तक आज करेंगे, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्टैटिस्टिक्स, हमारे पास बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है स्टैटिस्टिक्स की, ठीक है, इनको भी अच्छी तरह से आपने कर लेना, एक एक वर्ड में आपने अंडरस्टैंड कर लेना, स्टैटिस्टिक्स आर एग्रीगेट ऑफ फैक्ट्स, ये मैंने अभी आपको बताया था, एग्रीगेट के साथ डील करता है स्टैटिस्टिक्स, ठीक है, एग्रीगेट ऑफ फैक्ट्स कभी भी सिंगल वैल्यू के साथ डील नहीं करता है, स्टैटिस्टिक्स हमेशा एग्रीगेट ऑफ फैक्ट्स के साथ डील करता है, एग्रीगेट का मतलब क्या है, कलेक्शन ऑफ, जैसे कि मैं कहती हूँ कि आपकी पूरी क्लास के जो है मैं पूछती हूँ मार्क्स बताएं, पूरी क्लास के मार्क्स मेरे लिए वर्थ रखेंगे, मैं एक सिंगल स्टूडेंट का कह देती हूँ कि रोल नंबर, मतलब लेट्स सपोज कोई भी रोल नंबर ले सकते हो, 40 40 ले लूँ या 41, को एक बच्चे से पूछ लूँ कि आप मेरे जो है मार्क्स बताएं, तो एक बच्चे के मार्क्स कोई वर्थ नहीं रखेंगे मेरे लिए, जब एग्रीगेट के साथ मैं डील करूंगी तो वो मेरे लिए वर्थ रखेगा, मैं कह सकती हूँ कि ऑन द एवरेज इस क्लास के मार्क्स ये हैं, खाली एक बच्चे के मार्क्स पूछने से मुझे कुछ नहीं होगा, ठीक है, स्टैटिस्टिक हमेशा डील करती है एग्रीगेट ऑफ फैक्ट्स के साथ। नेक्स्ट है स्टैटिस्टिक्स आर न्यूमेरिकली एक्सप्रेस, यानी कि स्टैटिस्टिक में हम चीज़ों को न्यूमेरिकली एक्सप्रेस करते हैं, अगर लेट्स सपोज मैं पूछती हूँ आपकी क्लास में आई कलर क्या है, बच्चों से पूछती हूँ आपका आई कलर क्या है, हेयर कलर क्या है, कुछ बच्चों का होता है ब्राउन हो गया, ब्लैक हो गया, ये सारी चीजें मैं पूछ के लिखती हूँ, ठीक है, तो उसको फिर मुझे न्यूमेरिकली एक्सप्रेस करना पड़ेगा, मैंने उसको जो है वो बेसिकली क्वालिटेटिव डाटा में होगा, मैंने उसको ऐसे नहीं लिखा रहने देना, मुझे उसको एक्सप्रेस करना पड़ेगा न्यूमेरिकल फैक्ट्स में, ठीक है, उसको भी मुझे न्यूमेरिकल में कन्वर्ट करना पड़ेगा कैटेगोरिकल डाटा को। नेक्स्ट है स्टैटिस्टिक्स आर अफेक्टेड टू मार्क एक्सटेंड बाय मल्टीप्लिसिटी ऑफ कॉजेस, ठीक है, अब ये स्टैटिस्टिक जो है अफेक्ट होता है मल्टीप्लिसिटी, यानी कि ज्यादा
जब किसी चीज के बारे में ज्यादा चीजें आते हैं तो उससे जो है हमारा स्टैटिस्टिक अफेक्ट होता है। नेक्स्ट है स्टैटिस्टिक आर एनुमरेटेड आर एस्टिमेटेड अकॉर्डिंग टू रीजनेबल स्टैंडर्ड ऑफ एक्यूरेसी। आपको स्टैटिस्टिक है जो है एक्यूरेसी तो देगा लेकिन 100% श्योर रिजल्ट नहीं देता। स्टैटिस्टिक आर कलेक्टेड फॉर प्री डिटरमाइंड पर्पज, यानी कि आपके पास कोई ना कोई बेसिकली डिटरमाइंड पर्पज होगा उस पे आप डाटा कलेक्ट कर रहे हैं। जैसे कि हमने वेट्स के बारे में डाटा कलेक्ट किया या मैंने आपके मार्क्स के बारे में किया, कोई ना कोई पर्पज होगा जिसके लिए हम डाटा कलेक्ट कर रहे हैं। स्टैटिस्टिक आर कलेक्टेड इन अ सिस्टमेटिक मैनर, यानी कि एक सिस्टमेटिक मैनर में आपने स्टैटिस्टिक इसको डील करना है। जैसे कि मैंने हमने सबसे पहले कहा कि हमने डाटा को कलेक्ट किया, उसके बाद हमने प्रेजेंटेशन फॉर्म में लेकर आए, उसके बाद हमने एनालिसिस किया, उसके बाद इंटरप्रिटेशन किया। अब मैं ऐसा नहीं कर सकती कि मैं सबसे पहले जो है यहाँ पे कह दूँ कि मैंने एनालिसिस करना है, मैं कहती हूँ इंटरप्रिटेशन करना, फिर मैंने डाटा को कलेक्ट करना और फिर मैंने प्रेजेंटेबल फॉर्म में लेके आना। ये स्टेप्स नहीं चलेंगे। हमेशा आपके सिस्टमेटिक मैनर में आपने डाटा को कलेक्ट किया, प्रेजेंटेबल फॉर्म में लेकर आए, उस पर एनालिसिस लगाया और उसके बाद आपने उसका जो है इंटरप्रिटेशन दी। इस तरह से स्टेप्स चलेंगे, ये वाले स्टेप्स नहीं चल सकते। ठीक है, सिस्टमेटिक मैनर में चलना पड़ेगा। स्टैटिस्टिक मस्ट बी कंपेयरेबल टू ईच अदर, यानी कि अगर आप दो क्लासेस को कंपेयर करते हो तो आप कंपेयर कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा जी, लास्ट जो है फंक्शन ऑफ स्टैटिस्टिक, और ये स्टैटिस्टिक सेम ही है थोड़ी, तो इसको भी देख लेते हैं। बस ये लास्ट है यहाँ पर, इसमें फंक्शंस और यूजेस ऑफ स्टैटिस्टिक। स्टैटिस्टिक्स हेल्प इन प्रोवाइडिंग बेटर अंडरस्टैंडिंग, यानी कि स्टैट्स को यूज करने से आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग होती है डाटा की और ये आपको एग्जैक्ट डिस्क्रिप्शन देता है। ठीक है, नेक्स्ट आप कह सकते हो स्टैटिस्टिक्स हेल्प इन प्रॉपर एंड एफिशिएंट प्लानिंग ऑफ स्टैटिस्टिकल इंक्वायरी। अगर आप स्टैट्स को यूज करते हो किसी भी जगह, तो आपने प्रॉपर प्लानिंग इस तरह से आपने यूज करना होता है इसको, फिर आपने उसको लगाना होता है जो अभी आपकी इंक्वायरी होगी, तो आपने प्रॉपर प्लानिंग और एफिशिएंट तरीके से आपने इसको मतलब स्टैट्स को अप्लाई करेंगे। स्टैटिस्टिक्स हेल्प इन कलेक्टिंग एंड अप्रोप्रिएट क्वांटिटेटिव डेटा। अभी हमने ऊपर भी डिस्कस किया था कि क्वांटिटेटिव डेटा के साथ डील करता है, यानी कि न्यूमेरिकल वैल्यूज के साथ डील करता है आपका स्टैट्स। ठीक है, ये भी हमने ऊपर देखा है। स्टैटिस्टिक हेल्प इन प्रेजेंटिंग कॉम्प्लेक्स डेटा इन सूटेबल मैनर। अभी हमने देखा था अगर आपका कैटेगोरिकल डेटा है, कुछ हिस्सा में डेटा भी आ जाए, कॉम्प्लेक्स फॉर्म में भी आ जाए, तो आपने उसको जो है न्यूमेरिकल में कन्वर्ट करना होगा। और यहाँ पे आपने इसको सूटेबल जो है, इसको सूटेबल टेबल का मतलब है कि आपने इसके जो है प्रेजेंटेबल फॉर्म में लेके आना, डायग्राम्स बनानी है और या कुछ भी इस ग्राफ्स के फॉर्म में लेके आना। नेक्स्ट आपके पास स्टैटिस्टिक हेल्प इन अंडरस्टैंडिंग द नेचर एंड पैटर्न ऑफ वेरिएबिलिटी। अब आपको और तक फिनोमिना थ्रू क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशन, आपके क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशन का मतलब न्यूमेरिकल ऑब्जर्वेशन के थ्रू उसके पैटर्न देखने हैं, डाटा की वेरिएबिलिटी चेक करनी है कि उसमें किस तरह की वेरिएबिलिटी आ रही है। ठीक है, नेक्स्ट इसके बाद हमारे पास लास्ट के दो रह गए, अगर वो नहीं भी पढ़ सकेंगे तो आपने उसको खुद देख लेना। स्टैटिस्टिक्स लास्ट ईयर स्टैटिस्टिक हेल्प्स इन ड्रॉइंग वैलिड इन्फ्रेंस। अभी हमने देखा कि सैंपल की इन्फॉर्मेशन के बेस पर हम पॉपुलेशन के बारे में इन्फ्रेंस ड्रॉ कर लेते हैं। तो